मेरा नाम गोपा श्रीवास्तव है। मैं दिल्ली से आई हूँ और मुझे बैक की प्रॉब्लम थी, जिससे मुझे चलने में और बैठने में भी दिक्कत होती थी। खांसी आने पर मैं बिना सपोर्ट लिए किसी जगह बैठे बगैर मैं खांस भी नहीं पाती थी, इतना बैक में पेन होता था। तो मुझे ये डॉक्टर राजेश शर्मा जी के बारे में पता चला फेसबुक से। वो मेरे हस्बैंड ने फेसबुक वो फॉलो करते हैं बहुत अच्छे से। तो उन्होंने देखा और उन्होंने फिर उसको 2-3 बार 4 बार कई बार उसको देखा, अलग अलग पेशेंट्स को देखा। और जब उनको थोड़ा सा कुछ बिलीव सा हुआ तो फिर उन्होंने हस्बैंड ने कॉल किया और मेरी बात हुई डॉक्टर साहब से। तो डॉक्टर साहब ने चीज़ें पूछी मुझसे, मेरा एज, हाइट, बॉडी वेट, प्रॉब्लम, इश्यूज पूछे। और सबसे इंटरेस्टिंग चीज़ ये थी कि मैंने उनको नहीं बताया था कि मुझे खांसी आने में ऐसा नीचे बैक में पेन होता है, मैं सपोर्ट चाहिए होता है मुझे। उन्होंने ये चीज़ अपने आप से पूछी थी कि क्या आपको खांसी आने में दर्द होता है। तो उनके इस क्वेश्चन से मुझे थोड़ा सा और ज़्यादा फेथ बढ़ा। और फिर लेग की नमनेस वगैरह के भी बारे में पूछी थी कि जो मेरी हुई तो नहीं थी, लेकिन मुझे ऐसा लगता था कि ग्रेजुअली कुछ इश्यूज मेरे फीट पर भी हो रहे हैं, वेरी माइल्ड, वेरी माइनर। तो ये सारी चीज़ें होने के बाद फिर जब थोड़ा सा फेथ इस तरह से लगा तो हम लोगों ने दिल्ली से यहाँ पर आना, ये तफीदों इज़ द प्लेस जिंद में है, तो वहाँ तक हम लोग आए। ये मेरी सेकंड विजिट है, फर्स्ट विजिट आज से 15 डेज बैक थी। तो आए उस दिन उन्होंने देखा और थोड़ा सा पूछा और ज़्यादा डिटेल में सारी बातें की उससे रिलेटेड, और फिर उसके बाद ट्रीटमेंट दिया उन्होंने। तो ट्रीटमेंट ऐसा कोई, मतलब आप ऐसा नहीं कह सकते कि कोई बड़ा मैग्नेटिक, बड़ा इलेक्ट्रिकल, ऐसा कुछ नहीं था। लेकिन वेरियस उन्होंने क्या अलाइनमेंट्स बॉडी के हर जगह के उन्होंने, राइट फ्रॉम नेक, मेरी एल्बो और उस बैक का तो किया ही किया, लेग्स पर इस तरह से उन्होंने कुछ कुछ चीज़ें सारा इस तरह से किया। तो बल्कि मैंने पूछा भी कि आपने किया क्या, तो उन्होंने कहा अलाइनमेंट। और उसके बाद हमको 4 एक्सरसाइजेस बताई और वॉक के लिए बोला कि 5 किलोमीटर्स वॉक एटलीस्ट एक दिन में आपकी होनी चाहिए। और इमीडिएटली आफ्टर उसके वो सारा कुछ करने के बाद से ही जब मैं वापस जाने लगी तभी मुझे काफ़ी रिलीफ फील हुआ। और फिर घर पे डॉक्टर साहब ने बोला भी था कि आपको ग्रेजुअली और बेटरमेंट फील होगा, उस दिन नहीं, उसके बाद भी धीरे धीरे। और 15 डेज में मिराक्युलसली मुझे बहुत आराम मिला। और आज में सेकंड मेरी विजिट है। और आज एक एडिशनल चीज़ उन्होंने और की जो उन्होंने लास्ट टाइम नहीं की थी, तो अब वो अपने हिसाब से देख के कर लेते होंगे। लेकिन मुझे, मैं कह सकती हूँ कि 92% to 93% हमको फ़ायदा है। तो मैं सबको सजेस्ट करती हूँ, यहाँ मैं बहुत सारे पेशेंट्स को देख भी रही हूँ, अलग अलग तरह के होंगे, मैं इतना इंटरेक्ट नहीं किया, पर सब लोग अलग अलग तरह के ट्रीटमेंट्स ले रहे हैं। तो इसका मतलब ये है कि लोगों को फ़ायदा हो रहा है। और जहाँ तक मुझे लगता है कि सर्वाइकल या स्पाइनल, इन चीज़ों से रिलेटेड जिसको प्रॉब्लम हो, तो आप विज़िट करें डॉक्टर शर्मा को। मैं अब बिल्कुल ऑनेस्टली बता रही हूँ, मुझे बहुत फ़ायदा हुआ है। और इसमें आप लोग, आप फेसबुक पे फॉलो कीजिए एंड ट्रस्ट हिम, क्योंकि ऐसे तो हम लोग बहुत सारी चीज़ें देखते रहते हैं, लेकिन यू कैन ट्रस्ट, क्योंकि मैं खुद दिल्ली से हूँ और अभी आई एम गोइंग बैक। मैं 7 बजे स्टार्ट करती हूँ आना, और डॉक्टर साहब ने बोला था 11:30 से पहले आ जाइए। तो अब जितने बजे मैं पहुँच जाती हूँ, अराउंड 3 आवर्स में मैं पहुँच जाती हूँ। और आई एम गोइंग बैक नाउ, वेरी मच रिलीव्ड एंड कंफर्टेबल, बहुत अच्छा है। प्लीज़ डू विजिट, अपने बॉडी के साथ डोंट प्ले इधर उधर जाके। तो आप लोग ज़रूर विजिट कीजिए।